अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो देखते हैं आज हमारा कोई शिपमेंट आया है, इसमें क्या होता है। अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग करने लगे हैं। चलें सारे इसकी अनबॉक्सिंग करें, देखते हैं इसमें क्या चीज़ है। आई हैव अ सरप्राइज फॉर यू, आई डोंट नो। वो तो आपकी पहले से ली थी। ओह, ये मोबाइल वॉच ही ना आ गई है। माय गॉड, खोलो ज़रा। एक तो हमने ली हुई थी उल्लू का। ओ माय गॉड, हमने ये पहले से एक ली हुई है। हमने ये चेक करें, ये हमने मोबाइल वॉच लेके आए थे 4000 की, और एक हमने ऑर्डर की थी, कहीं दोबारा वो ही ना आ गई हो। अभी देखते हैं इसमें क्या चीज़ है, ये चेक करें। क्या नहीं, गेमिंग पीसी इतना छोटा थोड़ी होता है, वो बहुत बड़ा। क्या चलें थोड़ा सा इसको हेल्प करते हैं खोलने में। इसे खोल नहीं रहा। खोलो खोलो खोलो। क्या हुआ? एक मिनट गाइस, सारे का टूटा दांत। एक मिनट एक मिनट एक मिनट। इधर इधर यहाँ पे खड़े हो, मुंह दिखा मुझे। इधर सारिम सारिम, इधर यहाँ खड़े।